अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, बहुत शुक्रिया आपका मेरे चैनल पे आने का। व्यूवर्स, आज की रेमेडी उन लोगों के लिए है जिन लोगों के फेफड़ों के अंदर बहुत ज़्यादा बलगम है और वो खांसते हैं और खांस खांस के उनका बुरा हाल हो जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी जो उनकी बलगम है वो खारिज नहीं होती। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो लोग दमे के मरीज़ हैं, स्पेशली जिनकी एज 60 साल से ऊपर है या जो लोग यंग भी हैं, वो भी इस रेमेडी को इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि दमे के मरीज़ों में अक्सर होता ही है कि जो दमे के मरीज़ होते हैं उनके फेफड़ों के अंदर जो है वो बलगम वगैरह जो होती है वो जाम हो जाती है, वो नहीं बाहर निकलती, क्योंकि उनके फेफड़े पूरी तरह अपना फंक्शन जो है वो अंजाम नहीं दे रहे होते, फेफड़े उनके कमज़ोर होते हैं। तो वो बहुत ज़्यादा खांसते रहते हैं, खांस खांस के उनका बुरा हाल हो जाता है, लेकिन जो बलगम है वो स्टिल उधर ही रहती है, उनके फेफड़ों के अंदर ही रहती है, वो बाहर नहीं निकलती, जिसकी वजह से जो उनका सांस है उनको बहुत मतलब है बहुत मुश्किल तरीके से उनका सांस आता है। तो ये उन लोगों के लिए है। तो व्यूवर्स, ये जो रेमेडी है ये जब वो इस्तेमाल करेंगे तो इससे इंशाल्लाह उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और जो उनके फेफड़ों के अंदर जो बलगम वगैरह वो जाम है वो ईज़िली बाहर निकल आएगी। तो व्यूवर्स, अब हम आज की रेमेडी देख लेते हैं जी। आपकी आज की रेमेडी क्या है जी? इसमें ये जो आप देख सकते हैं ये आपको मिल जाएगी, ये जी मलट्ठी है इजीली, ये आपको पंसार की दुकान से इजीली मिल जाएगी। ठीक है, आपने मलट्ठी इसमें डाल लेनी है। ठीक है, एक इतनी मिकदार में आपने डालनी है। ये मिकदार आप देख लें, तकरीबन 1 टेबल स्पून के बराबर है ये मिकदार। और इसके अलावा दूसरे नंबर पे ये 1 टीस्पून के बराबर आपने इसमें दंदासा डाल लेना है। ठीक है, और तीसरे नंबर पे ये 1 टीस्पून का चौथा हिस्सा ये आपने इसमें क्या डालना है जी? ये है जी नौशादर। ये आपको इजीली मिल जाएगी पंसारी वाला की दुकान से, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और आपने जो इसमें जो चीनी डालनी है वो तकरीबन आपने हस्बे ज़ायक़ा अपनी मर्ज़ी से आपने इसमें डाल लेनी है। एक 1 टीस्पून आप इसमें चीनी डाल दें। ठीक है जी, या 1.5 टीस्पून आप इसमें 1.5 टीस्पून आप इसमें चीनी डाल दें। ठीक है, तो ये आप नहीं, अब करना क्या है आपने जी? अब करना यह है कि आपने किसी बर्तन वगैरह में या किसी देचकी वगैरह में आपने जो है ना ये आपने पानी ले लेना है। पानी अब आपने कितना लेना है? पानी आपने जी लेना है तकरीबन 3 कप आपने ले लेने। इसमें आपने 3 कप आपने पानी के शामिल कर लेंगे। ठीक है, ये आप देख सकते हैं मैं इसमें पानी डाल रहा हूँ। अब आपने करना ये है कि ये जितनी भी आपने इस बाउल के अंदर ये इंग्रेडिएंट्स डाले हैं ये आपने सारे इस पानी के अंदर डाल देने हैं। ठीक है, आपने ये मिक्स इसके अंदर कर देना है और आपने इस देचकी को जो है वो आग वगैरह पे चढ़ा देना है। व्यूअर्स, ये देख सकते हैं ये हमने इसको आग के ऊपर चढ़ा दिया है। व्यूअर्स, ये 3 कप पानी के हमने इसमें डाले हुए हैं। तो ये जब तकरीबन 1 कप पानी बाकी रह जाएगा तो उस वक्त हम इस रेमेडी को जो है ना आग से उतार लेंगे। तो व्यूअर्स, ख्याल रहे कि आपने इसको बिल्कुल हल्की आंच के ऊपर पकाना है और तकरीबन 20 से 25 मिनट तक आपने इसको पकाना है। तो व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं ये अब हमारा जो ये रेमेडी थी ये तैयार हो गई है। तो इसको हमने किसी प्याली वगैरह में डाल लेना है। ठीक है जी, ये तैयार होने के बाद तकरीबन 1 कप तक इसको रहना चाहिए। तो हम इसको छान लेंगे इस तरह। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए आप, ये रेमेडी बन गई है। ये आप देख सकते हैं। अब इसका इस्तेमाल का तरीकाकार क्या है? इसका इस्तेमाल का तरीकाकार ये है कि ये आपने 1 टेबल स्पून जो है ये वाली 1 टेबल स्पून सुबह और 1 टेबल स्पून आपने ये शाम को इस्तेमाल करनी है। ठीक है जी, और अगर ज़्यादा आपको इसकी मकदार चाहिए तो आप इसकी 1.5 टेबल स्पून भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, और ये थोड़ी सी आपको खपरी वगैरह लगेगी। ठीक है,
लेकिन आपने ये लेनी है, क्योंकि इससे आपका जो है बलगम वगैरह फेफड़े के अंदर जब वो इजीली बाहर निकल आएगी। और जो छोटे बच्चे हैं, बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे 5 साल से कम, आप उनको इस्तेमाल नहीं करा सकते। जिनकी उम्र तकरीबन 10 साल है वो बच्चे इजीली आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो ½ टी स्पून इस्तेमाल करेंगे। ठीक है जी। बहुत शुक्रिया आपको हमारी ये वीडियो देखने का। तो वीडियो अगर आपको हमारी ये पसंद आई है तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, और मज़ीद अगर आपको इस तरह की वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर किसी की मदद हो सकती है तो उसके साथ ये वाली रेमेडी शेयर कर दें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।